प्यारे दर्शकों, सूखी खांसी के बारे में विचार करते हैं। सूखी खांसी क्या है? जिसमें बलगम नहीं आता और खांसी ज़ोर ज़ोर से होती है, गले में खरखराश होती है और आदमी खांस खांस के हाँफ जाता है। इसका एलोपैथी में तो सिर्फ एंटी एलर्जिक मेडिसिन से ट्रीटमेंट किया जाता है, जो कि टेम्परेरी है। आयुर्वेद में इसका परमानेंट इलाज है। आप पान का पत्ता ले लें, उसके ऊपर मुलेठी का पाउडर छिड़क लें, कत्था लगा लें, चूना नहीं लगाना, और उसके अंदर आंवले का चूर्ण यानी कि आंवले का चूर्ण और मुलेठी के चूर्ण बना के तैयार कर लें। पहले कपड़े से छान के अच्छी तरह से तैयार कर लें, बोतल में भर लें। फिर पान के पत्ते पर कत्था लगा के, सिर्फ कत्था लगा के उसके ऊपर एक एक चम्मच आंवले का पाउडर और मुलेठी का पाउडर डाल के पान की तरह चबाएं। धीरे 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 जितने देर चबाएंगे उतना ही फ़ायदा होता जाएगा। ये दिन में 2 बार करें और खाली पेट भी इसको कर सकते हैं। इससे सूखी खांसी का पक्का इलाज हो जाता है। थैंक यू, धन्यवाद।